السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جد امجد اور دنیا کے تمام انسانوں کی معتبر ہستی، جس شخصیت کو سمجھا جاتا ہے، وہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات گرامی۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلاۃ والسلام اللہ کے محبوب اور برگزیدہ پیغمبر ہیں۔ آپ کی پوری زندگی اللہ تعالیٰ نے امتحانوں سے گزاری ہے، اور یہ ایسے عجیب ہستی ہے جو ہر امتحان میں کامیاب ہوئے۔ ہر امتحان میں اللہ تعالیٰ نے ان کو اعلیٰ مقام عطا فرمایا اور وہ کامیابی سے ہمکنار ہوئے۔ کہنے کو تو بہت آسان لگتا ہے کہ یہ ایک آزمائش ہوئی اور اس آزمائش سے باہر نکل گئے، لیکن جب آدمی کے اپنے اوپر بیتتی ہے اور آدمی جب ان حالات سے گزرتا ہے تو اس کو دراصل حقیقی معنوں میں آزمائشوں اور پریشانیوں کا اندازہ ہوتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی ساری زندگی مسلسل آزمائشوں سے عبارت ہے اور آزمائشوں سے پہچانی جاتی ہے۔ پیدا ہوئے ایک ایسے گھر میں جو بت پرستی کا اڈہ تھا، باپ ہزاروں بتوں کو نہ صرف ماننے والا بلکہ اس کو تراشنے والا تھا۔ کچھ سمجھدار ہوئے تو وہاں پر بتوں کو جا کر انہوں نے توڑ دیا اور عقیدہ توحید کو مضبوطی سے ثابت کیا۔ جب امتحان کا مقام آیا، اپنے آپ کو آتش نمرود کے حوالے کر دیا۔ کئی سال تک اللہ تعالیٰ نے اولاد سے نہیں نوازا، اس پر صبر کرتے رہے، اور تقریباً 86 سال کے بعد اللہ تعالیٰ نے اولاد عطا فرمائی۔ پھر اس اولاد کے عطا فرمانے کے بعد اپنی بیوی اور بچوں کو ایک ایسی جگہ میں چھوڑ دینا جہاں پر نہ کوئی آدم ہے، نہ کوئی آدمزاد ہے، نہ دیگر اور کوئی چرند پرند ہیں، وادی غیر زی ذرا میں ان کو چھوڑ دینا، اور جب بچہ بڑا ہو جائے، ہونہار ہو جائے، فرما بردار ہو جائے، اس کے حلقوم پر چھری چلا دینا، یہ کوئی آسان امتحانات نہیں ہیں۔ آدمی سب کچھ برداشت کر لیتا ہے، لیکن اگر کوئی اس کے بیٹے کو ترچھی نگاہ سے دیکھے تو باپ برداشت نہیں کر سکتا۔ باپ یہ کہہ دے گا کہ اگر تم مجھے بولو گے میں سن لوں گا، میں برداشت کر لوں گا، لیکن میرے بچے کو اگر کچھ ترچھی نگاہ سے دیکھو گے، تکلیف پہنچاؤ گے، تو پھر تم جو بھی ہو میں برداشت نہیں کر سکتا۔ یہ ہر باپ کے دل میں بیٹے کی محبت ہوتی ہے۔ لیکن آپ اندازہ لگائیے، تصور کی دنیا میں جائیے، دیکھیے، 86 سال تک، 1-2 سال نہیں، 1-2 مہینے نہیں، 86 سال تک جس نے اولاد کا انتظار کیا اور ہمیشہ پروردگار کے سامنے دونوں ہاتھ اٹھا کے دعا فرمائی، رب ہب لی من الصالحین، رب ہب لی من الصالحین، میرے پروردگار مجھے نیک اولاد عطا فرما دیجئے، مجھے نیک اولاد عطا فرما دیجئے، ساری زندگی دعا فرمائی۔ اور وہ دعا کی قبولیت کا وقت ایسے وقت میں ظاہر ہو رہا ہے جبکہ آپ بڑھاپے کی عمر میں پہنچ چکے ہیں، اور آپ کی اہلیہ بڑھاپے کی عمر کو پہنچ چکی ہے۔ فبشرناہ بغلام حلیم، ہم نے انہیں ایک بردبار غلام کی خوشخبری سنائی، اور جب خوشخبری سنی تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا، کیا مجھے بیٹا ہوگا؟ حضرت ہاجرہ نے سوال کیا، کیا مجھے اولاد ہوگی؟ اس وقت جبکہ میں بوڑھی ہو چکی ہوں، بانجھ ہو چکی ہوں،
क्या मुझे अल्लाह ताला औलाद से माला माल करेगा, औलाद अता फरमाएगा? फरिश्तों ने जवाब दिया, हाँ अल्लाह ताला तुम्हें औलाद अता फरमाएंगे। ऐसे वक्त में जबकि जिंदगी की लम्हात और जिंदगी के औकात सिर्फ इंतजार में गुजर रहे हों, अल्लाह ताला ने बड़ी मुद्दतों, बड़ी आरज़ुओं, बड़ी तमन्नाओं के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को औलाद से नवाजा। औलाद से नवाजने के बाद यहां इम्तिहान का सिलसिला खत्म नहीं हुआ। अब बेटे के बड़े होने की उम्र आई। एक और वाकया भी है जिसमें वादी गैर जी जरा में अपनी अहलिया और अपने बच्चे को छोड़ने का है। इंशाल्लाह किसी वक्त में उस पर भी रोशनी डाली जाएगी। लेकिन आज का जो मौजू और जो टॉपिक है वह हजरत इब्राहिम और हजरत इस्माइल की कुर्बानी। बेटा बड़ा हो रहा है, होनहार हो रहा है, फरमाबरदार हो रहा है, संजीदा हो रहा है, मिजाज में पुख्तगी आ रही है, वालिदैन का फरमाबरदार साबित हो रहा है और वालिद के हुक्म पर अपने जज्बे को और अपनी जान को निछावर करने के लिए तैयार हो जा रहा है। ऐसे वक्त में अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम के सिलसिले में एक और आजमाइश उनके जहन में डाल दी। फलम्मा बलगा माहु सा'य काला या बुनैया इन्नी अरा फिल मनामी अन्नी अज़बहुका फन्ज़ुर माज़ा तरा। कुरान मजीद उसकी मंजर कशी करता है और बताता है कि जब बेटा कुछ बड़ा होना शुरू हुआ और कुछ मिजाज में संजीदगी पैदा होनी शुरू हुई और कुछ वालिद का वफादार बनने लगा, काम आने लगा, तो उस वक्त में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ख्वाब आया और उन्होंने अपने बेटे को बुलाया और कहा, या बुनैया, ऐ मेरे मासूम बेटे, इन्नी अराफिल मनामी, मैं ख्वाब में देख रहा हूँ, अन्नी अज़बहू का, कि मैं तुम्हें ज़बह कर रहा हूँ, फंजुर माज़ा तरा, बताओ क्या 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 ख्याल है, क्या सोचते हो इस बारे में। एक दिन ख्वाब आया था, उन्होंने इग्नोर कर दिया, उन्होंने कहा चलो ऐसे ही कोई बात होगी, छोड़ दिया। फिर दूसरे दिन वही ख्वाब, तीसरे दिन वही ख्वाब, तो उन्होंने समझा कि ये ख्वाब नहीं, ये अल्लाह की तरफ से कोई पैगाम है। इसलिए कि अंबिया के ख्वाब भी वही होते हैं और अल्लाह की तरफ से पैगाम होता है। उन्होंने अपने बेटे को बुलाकर सामने सारी तफसीलात रख दी। बेटा अपने वालिद का फरमाबरदार था। क्यों फरमाबरदार न हो कि वो आगे चलकर ताजदार अंबिया अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी और उनकी पुश्त में ऐसी अजीम शख्सियत को अल्लाह ने पैदा करना था। बुर्दबारी तो अल्लाह ताला ने रखी ही थी। वालिद के एक हुक्म पर उन्होंने ये कह दिया कि अब्बा जान आपको जिस चीज़ का हुक्म मिल रहा है आप कीजिए, या अबति फ़अल मा तुमर सतजिदुनी इंशाअल्लाह मिनस साबिरीन, आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे, आप मुझे साबिरीन में से पाएंगे। मौला ने बंदे का इम्तिहान लिया, बंदे ने बेटे का इम्तिहान लिया, बंदा भी कामयाब हुआ, बेटा भी कामयाब हुआ। एक ज़बह करना चाहता था, दूसरा ज़बह होना चाहता था। एक अल्लाह के हुक्म पर इकलौती औलाद को कुर्बान करना चाहता था, दूसरा अल्लाह के नाम पर अपने आप को कुर्बान कर देने में दुनिया और आखिरत की सआदत समझता था। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने इस बेटे की फरमाबरदारी पर उसको अपने करीब किया और उस बेटे की फरमाबरदारी पर बेइंतहा खुश हुए। बात यहां खत्म नहीं होती। एक इकलौती मां भी है जिसका तसव्वुर भी अब बेटे को खाए जा रहा है कि मेरी इस उम्र तक मेरी मां ने मुझे मोहब्बत से पाला, शफकत से मुझे बड़ा किया और मेरी हर जरूरत को पूरा किया। आज ऐसे वक्त में जब मुझे कुर्बान किया जा रहा है और मुझे अल्लाह के नाम पे ज़बह किया जा रहा है,
मैं अपनी माँ को कैसे फरामोश कर सकता हूँ। उन्होंने अपने उस बेटे के सिलसिले में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी अहलिया से कहा, इस बच्चे को थोड़ा सा तैयार कर दो, एक मेहमान से मुलाकात के लिए जाना है और वहाँ पर इस बच्चे के सिलसिले में कोई बात हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी अहलिया से नहीं फरमाई। वो अपने बच्चे को लेकर और उसको तैयार करा के अच्छे कपड़े पहनाकर अपने साथ ले जाने लगे। शैतान ये मंजर को देख रहा था, हैरान भी हो रहा था कि ये क्या हो रहा है। आसमान भी ये नज़ारा पहली मर्तबा देख रहा था, ज़मीन भी यह नज़ारा पहली मर्तबा देख रही थी, बल्कि रूए ज़मीन पर जितनी मखलूकात हैं यह नज़ारा आज तक उन्होंने नहीं देखा कि एक वो बाप जो बुढ़ापे की उम्र में उसको सहारा मिला, एक वो बाप जिसको तमन्नाओं और हसरतों और मुद्दतों के बाद उसकी उम्मीदों के पूरा होने का मरकज और महवर मिला, आज अल्लाह के हुक्म पर उसको कुर्बान करने के लिए चला जा रहा है। अब शैतान से बर्दाश्त न हुआ, शैतान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आया और कहने लगा कि आप कहाँ ले जा रहे हैं, कोई दूसरी चीज़ कुर्बान कर दें। हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह थे, वो अल्लाह के लिए दुनिया की हर शय को कुर्बान कर सकते थे, अपने आप को मिटा सकते थे, अपने वजूद को मिटा सकते थे। वो समझ गए कि यह शैतान मर्दूद है जो मुझे अल्लाह के हुक्म को पूरा करने नहीं देगा, इसलिए उससे कहा फौरन यहां से दफा हो जा, निकल जा यहां से। लेकिन वो नहीं माना। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने वहां पर एक कंकरी उठाई और शैतान को दे मारा। यही वो वाकया है जहां पर हुज्जाज इस वाकये की याद को ताजा करते हैं जमरे अकबे उला पर, जहां पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को शैतान ने भटकाया था, वहां पर शैतान को हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कंकरी मारी थी। उस कंकरी मारने के सिलसिले में आज तमाम हुज्जाज किराम इस सुन्नत को जिंदा करते हैं। यह कैसी अदा है जो अल्लाह ने पसंद कर दी और ताकियाम कियामत इसके तसलसल को जारी कर दिया। यह मोहब्बत की बात है, यह इश्क की बात है, यह अल्लाह के नाम पे कुर्बान हो जाने के बाद उसकी कबूलियत की बात है। बात यहां खत्म नहीं होती, आगे बढ़ते हैं। शैतान अपनी टूटी कमर के साथ फिर आता है और कहता है, आप क्या करने जा रहे हो, आप किसकी कुर्बानी दे रहे हो, आपका इकलौता बेटा है, बुढ़ापे में सहारा बनेगा, आप इसकी कुर्बानी ना करें। हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह फिर जलाल में आ जाते हैं और कहते हैं, शैतान मर्दूद यहां से निकल जा, दफा हो जा। और फिर उसके बाद उसको वहां पर भी दो कंकरियां मारते हैं। यहां पर भी हुज्जाज किराम जमरे अकबे सानिया पर हजरत इब्राहिम की सुन्नत को जिंदा करते हैं। बात यहां पे खत्म नहीं होती, फिर अपने बच्चे को हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम को साथ मिलेकर आगे बढ़ रहे हैं। वहां पर फिर शैतान हजरत इब्राहिम को, हजरत इस्माईल को, दोनों को बहकाता है और बहका कर ये कहता है, तुम्हारे अब्बू किसी मेहमान से मुलाकात के लिए नहीं ले जा रहे हैं, तुम्हें ज़बह करने के लिए ले जा रहे हैं। हजरत इब्राहिम यहां पर भी उसकी चाल को समझ जाते हैं और उससे कहते हैं, शैतान मर्दूद दफा हो जा। और फिर उसके बाद वहां पर कंकरियां मारते हैं जहां पर आज हुज्जाज किराम हजरत इब्राहिम की इस सुन्नत को जिंदा करते हैं जमरे अकबे सालिसा के नाम पर। इसके बाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने फर्जंदे अर्जुमन को ले जाते हैं और वहां पर अपने बच्चे को लेटा देते हैं। अजीब मंजर है ये। अगर सच बताऊं तो अगर कुरानी आयात में और अहादीस सहीहा में इसका तज़किरा मौजूद ना होता तो आज हमारी अकलें दंग रह जाती हैं, समझ में नहीं आता कि कैसे हो सकता है वाकया, कैसे हो सकता है। आज कुरान पर
और अहादीस पर यकीन की वजह से हम इसको मानते हैं और इस पर यकीन रखते हैं और ये अकीदा रखते हैं कि ये वाकया सच्चा है और इस कायनात ने इस मंजर को देखा है, शम्स व कमर ने, शजर व हजर ने इस मंजर को देखा है। हजरत इब्राहिम अपने फर्जंद अर्जुमन को लिटा देते हैं, बेटा हवनहार है, बाप के इशारों पर लेट भी जाता है, लेकिन अब माँ की याद सताती है। बेटा कहता है, अब्बा जान मेरी एक ही माँ है और बुढ़ापे में मैं ही अपनी माँ का सहारा बनने वाला था, आज वह सहारा भी खत्म होने वाला है, तो मैं चाहता हूँ कि मेरी कोई निशानी मेरी वालिदा के पास मौजूद हो, इसलिए मेरे ये जो कपड़े हैं जिस पर मेरी कुर्बानी के बाद मेरा खून लगेगा वो मेरी अम्मी को दे देना और उनको बता देना कि ये आपके बेटे ने तोहफे में अता फरमाई है। बेटा लेट जाता है और बाप से कहता है, अब्बा जान आप छुरी को पहले ही तेज कर लें, कहीं ऐसा ना हो कि छुरी मुंड हो और अल्लाह के हुक्म के अदा करने में वो आपको और कहीं रोक न दे, इसलिए आप पहले ही छुरी तेज कर लीजिए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम छुरी तेज कर लेते हैं, हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम लेट जाते हैं और हजरत इब्राहिम अपनी आंखों पर पट्टी बांध लेते हैं। तसव्वुर कीजिए क्या मंजर होगा, एक बाप अपनी इकलौती औलाद को, जबकि वो फरमा बरदार भी है, इताअत शियार भी है, अपने उस बच्चे को जमीन पर लिटा रहा है और उसकी कुर्बानी अल्लाह के हुक्म पर देने के लिए तैयार है, पट्टी बांध रहे हैं इस गर्ज से कहीं बाप की मोहब्बत अल्लाह के हुक्म को पूरा करने में कहीं माने ना बन जाए, कहीं रोक ना दे, इसलिए उन्होंने अपनी आंखों पर पट्टी लगा दी और पट्टी लगाकर अपने बेटे को जबह करना शुरू कर दिया और अपने बेटे को जबह किया। अब लिटाकर छुरी चला रहे हैं लेकिन छुरी चलने का नाम नहीं लेती, अपने बेटे को जबह कर रहे हैं लेकिन बेटा जबह होने का नाम नहीं लेता। फिर आंख खोल, फिर वो आंख से पट्टी हटाते हैं, फिर से छुरी तेज करते हैं, फिर अपने बच्चे की गर्दन पर रखकर उसको चला रहे हैं, लेकिन यहां पर भी वो काम पूरा नहीं होता। वहां पर अचानक एक गैबी सदा आती है, या इब्राहिम कद सद्दक्त रुया, ए इब्राहिम तुमने अपना ख्वाब सच्चा कर दिखाया। छुरी जबा करना चाहती है लेकिन जबा होता नहीं है, लेकिन फिर उसके बाद फिर से एक मरतबा आखिरी कोशिश के दायरे में वो छुरी तेज करके जबा करते हैं तो जबा हो जाता है, लेकिन जब पट्टी आंखों से हटा के देखते हैं तो वहां हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बाजू खड़े हुए हैं और एक जन्नत से एक मेंढा लाया हुआ है जिसको जबह किया गया। यह तारीख है कुर्बानी की, यह तारीख है उस दिन की जो हम ईद उल अज़हा के मौके पर अदा करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से निदाए गैबी आती है, या इब्राहिम कद सद्दक्त रुया इन्ना कज़ालिक नज़्ज़िल मुहसिनीन, ए इब्राहिम तुमने अपना ख्वाब सच्चा कर दिखाया, हम इसी तरह मुहसिनीन को बदला देते हैं। इन्ना हादा लहुल बलाउल मुबीन, बिला शुबा ये बड़ी खतरनाक और बड़ी आजमाइश थी, वफदैनाहु बिज़बहिन अज़ीम, और हमने उसके बदले में एक ज़बह अज़ीम को और एक जन और एक दुम्बे को जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ज़बह किया यादगार करार दिया। इस सुन्नत को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उम्मत मुहम्मदिया में भी तसलसल के साथ जारी कर दिया। आप इस वाक़े में गौर कीजिए और इस वाक़े से सबक हासिल कीजिए। एक मोमिन के लिए दुनिया की कोई चीज माना नहीं रखती, न उसकी जात, न उसकी आल औलाद, न उसका माल, न उसकी तिजारत, न उसके मकानात,
ना उसकी गाड़ियां, ना उसके बंगले, ना उसके महलात, कुछ भी माना नहीं रखते। अगर कोई चीज माना रखती है तो उसका ईमान है। ईमान, वही ईमान की खातिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने यह कुर्बानी दी थी। आज हम जानवर तो ज़बह कर लेते हैं लेकिन वो जज्बा हमारे अंदर नहीं आता। आज हम गोश्त तो रिश्तेदारों में तकसीम कर देते हैं, पोस्त तो उसके हकदारों को पहुंचा देते हैं, लेकिन कुर्बानी से ईमान की जो रौनक बढ़नी चाहिए थी आज हमारे अंदर वो रौनक नहीं आती। इसलिए कि हमारे ईमान की अलामतें और हमारा ईमान बहुत कमजोर हो चुका है। बकरा ईद आने वाली है, आने से पहले अपने दिल को साफ करें, अपने दिल में तकवा पैदा करें। जानवर की कुर्बानी अल्लाह को मकसूद नहीं है, अल्लाह को मकसूद आदमी के जज्बात की कुर्बानी है, अल्लाह को मकसूद ख्वाहिशात की कुर्बानी है, अल्लाह को मकसूद अपने आप को मिटा देना है, अपनी अना को तोड़ देना है, अपने जज्बात को कुर्बान कर देना है। यह मकसद है कुर्बानी का, जिसको हम नहीं अदा कर रहे हैं। सिर्फ जानवर की कुर्बानी पर खुश हैं, हकीकी मानों में जानवर की कुर्बानी मकसूद नहीं है। इसलिए कि ना उसका खून अल्लाह तक पहुंचता है, ना उसका गोश्त अल्लाह तक पहुंचता है, ना उसका पोस्त अल्लाह तक पहुंचता है। अगर कोई चीज पहुंचती है तो हमारे दिलों का तकवा है। लन यनाल अल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक्वा मिनकुम, वलाकिन यनालुहु तक्वा मिनकुम। कुर्बानी दरअसल इसी अजीम सुन्नत इब्राहिमी की यादगार है। मुसलमानों, अगर साहिब इस्तेताअत हो इस सुन्नत को अदा करें और अपने दिल में ये जज्बा पैदा करें, अल्लाह के लिए, अल्लाह के रसूल के लिए, दीन की हुर्मत के लिए, कुरान की हिफाजत के लिए और शायर इस्लाम की हिफाजत के लिए, अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रजा के लिए हमको अगर कुर्बानी देनी पड़ेगी, हम उससे पीछे नहीं हटेंगे, एक सेकंड के लिए नहीं सोचेंगे। अपनी जान, अपना माल, अपनी आल औलाद, अपने जायदाद, अपने महलात, अपना सब कुछ इस दीन मतीन के खातिर कुर्बान कर देंगे। यही कुर्बानी का असल पैगाम, यही कुर्बानी का असल मकसद, यही कुर्बानी का अजीम सबक है। अगर कोई इंसान इस सबक को हासिल कर लेता है तो उसकी कुर्बानी अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल हो जाती है, और अगर ये सबक उसको नहीं मिलता, सिर्फ जानवर ज़बह कर रहा है तो फिर उससे उसको कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। अल्लाह पाक हमें इसको समझने की तौफीक नसीब फरमाएं, तमाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अजर जजील नसीब फरमाएं। अल्लाह पाक हमें अपनी कुर्बानियों में ईमानी रूह पैदा करने की तौफीक नसीब फरमाएं। आमीन या रब्बल आलमीन, व सल्लल्लाहु तआला अला सय्यिदिल मुरसलीन मुहम्मद।